दोस्तों, सुना है क्या? इंडिया में एक ऐसा रेलवे स्टेशन है जो 2 स्टेट्स में बंटा हुआ है। चलो आज नवापुर के बारे में बात करते हैं। नवापुर रेलवे स्टेशन, जी हाँ, ये कोई मामूली स्टेशन तो नहीं है। आधा महाराष्ट्र में है और आधा गुजरात में। इसके प्लेटफॉर्म पर खड़े होकर तुम एक ही टाइम पर 2 स्टेट्स में हो सकते हो। एक पैर महाराष्ट्र में और दूसरा गुजरात में। मजा आ गया ना? नवापुर में ट्रेन का वेट करना भी एक अलग ही एक्सपीरियंस है। यहाँ के लोग इसे बड़े प्यार से 2 राज्यों का संगम कहते हैं। अगर तुम कुछ हटके देखना चाहते हो तो नवापुर जरूर जाना। इससे मजेदार ट्रिप कहाँ मिलेगी? तो प्लान कब बना रहे हो नवापुर जाने का?